कोई कुत्ता तुम्हारा पीछा करे तो घबराना मत। ज्यादातर लोगों की पहली कोशिश घबराकर भागने की होती है, लेकिन कुत्ते बहुत तेज भागते हैं और आसानी से पकड़ सकते हैं, और अगर वो काट ले तो तुम्हारी हालत खराब हो जाएगी। तो फिर क्या करना चाहिए मैं बताता हूँ, लेकिन पहले आप दौड़ पाते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वरना कुत्ता आपके पीछे पड़ जाएगा। ट्रिक ये है, शांत रहो और सीधा खड़े रहो। कुत्ते की आंखों में सीधे मत देखो, वो इसे खतरा समझता है। धीरे धीरे पीछे हटो, लेकिन अपना साइड कुत्ते की तरफ रखो, और अगर वो फिर भी पास आता रहे तो किसी को मदद के लिए आवाज लगाओ। अगर कोई ना आए तो आपके पास कोई चीज जैसे डंडा या लकड़ी उठा लो और उसे अपने और कुत्ते के बीच में रखो और धीरे धीरे पीछे हटो।